हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। क्या आप जानते हैं कि जब एक इंसान छींक मारता है तो उसकी आंखें हमेशा बंद क्यों हो जाती हैं? अब आप में से 99% लोग छींक मार रहे होंगे। जो जो आंखें खोलकर छींक मारने की ट्राई कर रहे हैं वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वैसे अगर आप आंख खोल के छींक मारोगे तो आपकी आंखें बाहर नहीं निकल जाएंगी, लेकिन हमारी आंखें इसलिए बंद होती हैं क्योंकि हमारी आंखें बहुत ही सेंसिटिव होती हैं और जैसे ही हमें छींक आती है खुद ब खुद ही बंद हो जाती है। आपको ये इंटरेस्टिंग फैक्ट जानकर कैसा लगा? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।